इश्क में फासले तन्हाइयां गम भी जरूरी है। इश्क में फासले तन्हाइयां गम भी जरूरी हैं, तो हद से पार लेकिन इश्क में हद भी जरूरी है। इश्क में फासले तन्हाइयां गम भी जरूरी हैं, तो हद से पार लेकिन इश्क में हद भी जरूरी है। और हुनर मुझ में है कि पत्थर को खुदा कर दूं, हुनर मुझ में ये है कि पत्थर को खुदा कर दूं, मगर होने को खुदा एक पत्थर भी जरूरी है। इश्क में फासले तन्हाइयां गम भी जरूरी है। और क्योंकि वक्त 5 मिनट का लगने वाला है, इसलिए छोटी सी कविता पढ़ूंगा। और जो लोग गांव से ताल्लुक रखते हैं, या मैं कहूँगा नहीं भी रखते हैं, आपको आपके बचपन में ले जाने की कोशिश करूंगा। एक छोटी सी कहानी है, एक छोटी सी कविता है। एक बच्चे का एक पेड़ के साथ प्रेम है कि किस तरह से वो होता है और बाद में क्या होता है। तो वो छोटी सी कहानी सुना रहा हूँ कि गांव के ओर पे तिरछे से मोड़ पे एक पीपल पुराना था। ये गांव आपका भी हो सकता है, मेरा भी हो सकता है। कि गांव के ओर पे तिरछे से मोड़ पे एक पीपल पुराना था। पीपल तो क्या था, मेरी खुशियों का ठिकाना था। गांव के ओर पे तिरछे से मोड़ पे एक पीपल पुराना था। पीपल तो क्या था, मेरी खुशियों का ठिकाना था। गर्मी की छांव में बारिश की नाव में, गर्मी की छांव में बारिश की नाव में, तीखी दोपहरी में चांदन सुनहरी में वो आवाज मुझे देता था। गर्मी की छांव में बारिश की नाव में, तीखी दोपहरी में चांदन सुनहरी में वो साथ मेरा देता था। जब भी होती थी सुबह, वो पीपल मुझे आवाज देता था। उसकी डालों में छुपते थे, पत्तों पे लिखते थे। उसकी डालों में छुपते थे, पत्तों पे लिखते थे। वो मीठे से बंटे सुबह शाम चखते थे। बंटे एक छोटा सा फल होता है जो पीपल के पेड़ पे लगता है, और आज तकरीबन 20-25 साल पहले कुछ लोग उसे खाते भी थे, अब सिर्फ पंछी खाते हैं। तो उसकी डालों में छुपते थे, पत्तों पे लिखते थे। वो मीठे से बंटे सुबह शाम चखते थे। जब आता था सावन तो झूले लगाते थे। जब आता था सावन तो झूले लगाते थे। गगन से भी ऊंची फिर पींगे चढ़ाते थे। हंसते थे, गाते थे, शर्तें लगाते थे। वो थोड़ा सा घेवर वहीं लाके खाते थे। अब देखिए वक्त के साथ क्या होता है, वक्त बदला, हालात बदले और सब चल दिए शहर की ओर। वक्त बदला, हालात बदले, सब चल दिए शहर की ओर। बस वो पीपल अकेला खड़ा रहा वहीं। जब सावन बरसता था वो पीपल तरसता था। जब सावन बरसता था वो पीपल तरसता था। पर बूढ़ी सी आंखों में, टूटी सी शाखों में फिर भी एक आस थी। जब सावन बरसता था वो पीपल तरसता था, पर बूढ़ी सी आंखों में, टूटी सी शाखों में फिर भी एक आस थी। क्योंकि शहर से बस जहां आकर रुकती थी, वो जगह पीपल के बिल्कुल पास थी। जब भी कोई आता था वो बड़ी उम्मीद से लखाता था। जब भी कोई आता था वो बड़ी उम्मीद से लखाता था कि फिर से कोई आएगा, झूले लगाएगा। फिर से कोई आएगा, झूले लगाएगा, पींगे चढ़ाएगा। वो मीठे से बंटे आज फिर से कोई खाएगा। फिर से कोई आएगा, झूले लगाएगा, पींगे चढ़ाएगा। वो मीठे से बंटे आज फिर से कोई खाएगा। फिर मैं भी पहुंचा अपने गांव में एक दिन, तीज के दिन। जो गांव के नजदीक जाता था, मन ही मन मुस्कुराता था कि फिर से मैं जाऊंगा, झूले लगाऊंगा, पींगे चढ़ाऊंगा। कि फिर से मैं जाऊंगा, झूले लगाऊंगा, पींगे चढ़ाऊंगा। वो मीठे से बंटे आज फिर से मैं खाऊंगा। पर जब बस आकर रुकी तो दिल को बड़ा अचंबा था। जहां होता था मेरा पीपल, वहां बिजली का एक खंबा था। गांव मेरा मुझे समझ ना आता था। कोई रोड जाता था इधर, कोई उधर जाता था। आंखों में नमी थी, सब कुछ होकर भी कुछ कमी थी। मैं बैठ गया वहीं जहां कभी वो पीपल होता था, और आंखों से बह चले आंसू, मानो दे रहे हो श्रद्धांजलि उस पुराने दोस्त को। जब उस पीपल को काटा होगा किसी ने, जब उस पीपल को काटा होगा किसी ने, उस बूढ़े दरखत ने मुझे आवाज तो लगाई होगी। जब चली होगी उसके सीने पर आरियां, उसे वो सावन की पींगे याद तो आई होंगी। दिल में एक बोझ था और मैं चल दिया वापस शहर की ओर, क्योंकि अब कोई ना आएगा। अब कोई ना आएगा, ना झूले लगाएगा, ना पींगे चढ़ाएगा। अब कोई ना आएगा, ना झूले लगाएगा, ना पींगे चढ़ाएगा। वो मीठे से बंटे अब कैसे कोई खाएगा, वो मीठे से बंटे अब कैसे कोई खाएगा।